चिकन चिल्ली बनाने के लिए तेल में मैंने सबसे पहले अदरक और लहसुन को डाला। साथ ही मैं इसमें कटी हुई शिमला मिर्च को भी डाल दूंगी। थोड़ी देर फ्राई करने के बाद मैं इसमें कटी हुई हरी मिर्च और प्याज को डाल दूंगी। प्याज और मिर्च सॉफ्ट हो जाएगा तब मैं इसमें 1 चम्मच सोया सॉस, 2 चम्मच चिल्ली सॉस और 4 चम्मच टोमेटो सॉस को डाल दूंगी। एक ढक्कन विनेगर डालूंगी। सभी को अच्छे से मिक्स कर लूँगी। फिर मैं इसमें फ्राई किया हुआ चिकन को डाल दूँगी। साथ ही मैंने एक कटोरी में 1 चम्मच कॉर्नफ्लोर को घोल लिया था, उसे भी मैं इसमें ऐड कर दूँगी और थोड़ी देर फ्राई कर लूँगी। तो ये देखिए ड्राई चिकन चिल्ली बन के तैयार है। तो कैसी लगी आपको चिकन चिल्ली की रेसिपी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं।